अपना डेस्टिनेशन आ गया है, ये मंदिर सिंगोड़ा मंदिर। मेरे को कोई तो आइडिया है नहीं, यहाँ अंदर जाके ही पता चलेगा कौन से भगवान है क्या नहीं है। तो यहाँ लाइन अप कर देते हैं और देखते हैं। अपना डेस्टिनेशन तो फोक्स अभी हम हैं अपने डेस्टिनेशन पे जो है सिंगोड़ा मंदिर है ना। ये कहाँ पे है आपको कोई आइडिया है? रायपुर और बरगढ़ के बीच में। तो ये रायपुर और बरगढ़ के बीच में है। तो हम यहाँ कभी आए नहीं है, पहली बार आए हैं। तो देखते हैं यहाँ का एक्सपीरियंस कैसा है। बने रहिए ब्लॉग पे, मैं आपको दिखाता हूँ मंदिर का अंदर का लुक्स कैसा है। और ये तो आप जानते हैं जैसे सुबोध, हेलो, हम सब एक साथ ही राइड करते हैं। बाकी मेंबर से भी मैं मिलाऊंगा बहुत जल्दी आपको। फिलहाल देखते हैं यहाँ का माहौल कैसा है। तो दोस्तों ये जो है ये जाता है रायपुर की तरफ और ये जो जाता है संबलपुर की तरफ। हम जिधर से आए हैं हमारी जो बाइक है वो उस तरफ पार्किंग है। तो देखते हैं ऊपर का माहौल कैसा है। कैसा लग रहा है आने के बाद? राइड मतलब सडन प्रोग्राम बना है। बनने के बाद इतना मतलब कम टाइम में सब एकजुट हुए हैं। मजा आ गया। जो राइड आया है, जो राइड मार के जो चला के आए हैं, मजा आ गया। अल्टीमेट, बहुत बढ़िया। आज आओ अंदर चलते हैं, क्या देखते हैं क्या है क्या नहीं है। पहली बार आए हो ना तुम भी? चलो। तो उधर ही चलते हैं। यहाँ आने के बाद कैसा लगा? यहाँ आने के बाद कैसा लगा? अच्छा लगा, अच्छा लगा। और कुछ लग रहा है अच्छा लगने के बावजूद? खूब भालो। बहुत दिन के बाद बोले और एक बार बोलिए। खूब भालो, खूब भालो। क्या कैसा लग रहा है? नहीं बोलना पड़ेगा आपको, कैमरा के पीछे। खूब भालो, खूब भालो। મને એતા લાગુ છે મે કોઈ ના પરવાર મને મે સ્પીચલેસ હી ગોલી ના। अच्छा, अनुराधा दौड़ो सर एतकी स्पीड रे आपण तो चल आपण तो पूरा दुई जन को ने पूरा दौड़े दउछन जे दौड़े दउछन। हमें नहीं दौड़ो हमें 110 120 वाला 10 घंटा दौड़ो छे। हां मना में केचप ने पूरा में बाम देखिया परवार जिंदगी हमें नहीं परबार पछाडू जे। अच्छा आ रेडी जा सीधा ठियाई हो तो गाड़ी निकरी पोलो छन गुटे चक्कर पूरा गुटे चक्कर जाऊ एंदा जाऊगी। अपन देखो मैं दिखाऊंगा आप लोगों को ब्लॉग में। हमारा अगर फोटो नहीं नहीं ऑडियंस क्या है बोले सीधा बोलला अब ऑडियंस माने टिकट हॉल मास में है तो अभी हॉल से नहीं मार जनरल टिकट है हां माने इवेंट मेल खाली योजना। तो दोस्तों अभी निकलने का समय है। ये रहे हमारे बाइकर्स लाइनअप में है और अभी हम निकलेंगे एक एक करके। ये कितने स्पीड जाती है ये? 120 120 जी। मुझे दीजिए कभी चलाने के लिए। श्योर श्योर, आपका ही गाड़ी है। जी जी थैंक यू। मतलब आप एक साथ बात कर दिक्कत वो
तो दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं हुआ। अदर होती रहता है। यहाँ पे देखिए तो नेक्स्ट कहाँ जाएंगे भैया? नेक्स्ट कुछ करने अभी कोई डेस्टिनेशन अभी है नहीं, जिधर निकलेंगे उधर ही निकलेंगे, है ना, कोई प्लान नहीं है, करके निकल रहे हैं। चलो, काफी भारी भैया पूसा, पब्लिक रिएक्शंस। ओह अभी मंदिर से निकल रहे हैं दोस्तों। आशा करता हूँ आपको ड्रोन शॉट जो है वो अच्छे लगे होंगे। तो अगर चैनल अच्छा लगा हो, अगर शॉट्स अच्छे लगे हों तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमने कोशिश की है कि अच्छे शॉट्स आएँ। तो वाह, माहौल गर्मा गया थोड़ा। तो अगर चैनल आपको अच्छा लगता है, अगर मेरे कंटेंट्स आपको पसंद आते हैं, तो आपको क्या करना है, बिग बुल बॉय, आपको सब्सक्राइब करना है और लाइक भी करना है वीडियो को। अभी यू टर्न लेंगे। अभी इनका प्लान है सरायपाली जाने के लिए, तो देखते हैं क्या प्लान है आगे का। ओ CBR, चलिए कंटिन्यू करते हैं व्लॉग। क्या हो गया? What happened? चलो चलो। You know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. पाली छत्तीसगढ़ में। और अभी सब बाइकर्स निकलने की तैयारी में हैं रिटर्न। तो अपने घर जाएंगे। यहाँ से करीब 180 किलोमीटर दूर है घर। तो अभी रिटर्न निकलेंगे सारे बाइकर्स। You know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me. तो अभी निकल रहे हैं सीधे सरायपाली से बाहर, बाईपास होके निकल जाएंगे। आज का जो संडे था बहुत ही अच्छा पावर पैक था। हमने बहुत एंजॉय किया। बाइकिंग तो हमेशा एंजॉयबल होती है। वैसे भी शाम हो चुकी है और अभी निकलने का समय है। ऑलमोस्ट 4:25 शाम के। और अंधेरा तो वैसे भी 5:15 तक हो जाता है, तो हमें ज़रा सावधान होकर चलाना पड़ेगा। Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight.
और काफ़ी शाम हो गई है। हो सकता है कि आपको कैमरे में उतनी क्लियर ना दिखे फुटेज, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। रेडी भाई काफ़ी जोश में है, व्हीली पे व्हीली मारते जा रहे हैं। हालांकि मैंने कैमरा ऑफ किया हुआ था, अभी मैंने ऑन किया है, तो वो कोशिश कर रहे हैं व्हीली मारने की। Really, oh, amazing, beauty. खाली व्हीली पे व्हीली। ओह या मजा आ गया। अरे वाह, ब्यूटीफुल। निंजा 1000 में व्हीली मारना बहुत मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि इसका जो पोजीशन होता है वो राइडिंग के लिए है, वो ये सुपर स्पोर्ट्स मशीन नहीं है, तो इसके लिए बहुत प्रैक्टिस चाहिए। फिर भी रेडी भाई बहुत अच्छी तरह से इसको उठा लेते हैं। इसके लिए बहुत परफेक्शन चाहिए, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए। मैं जितनी भी कोशिश करूं इस भूसा को भी उठा नहीं सकता हूं, क्योंकि इसके लिए एक परफेक्शन होना ज़रूरी है। इसके लिए एक परफेक्शन होना एकदम ज़रूरी है। और व्हीली एक कला है दोस्तों, हर किसी के बस की बात नहीं। इसको करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए होता है और हाईली रिस्क भी हो जाता है। गुजारिश करना चाहूँगा कि आप इसे कभी भी विदाउट हेलमेट और अच्छे गियर के बिना ना करें, क्योंकि ये बहुत रिस्की हो जाता है और काफ़ी रिस्क है इसमें। गिरने का जो डर बना रहता है, तो इसे आप ट्राई मत कीजिए। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमारे राइड की अप्रॉक्सीमेटली 180 किलोमीटर्स की ये राइड थी, 180 जाना और 180 आना, फिर रिटर्न। तो आज दिन कैसे निकल गया पता ही नहीं चला, बाइक्स के साथ ही आज दिन निकला है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि वो भी एंजॉय कर सकें और उनको भी बाइकिंग वीडियोस दिखाइए, क्योंकि वेस्टर्न उड़ीसा में जो है ये मेरे ख्याल से पहला ही मोटो ब्लॉगिंग चैनल होगा। तो आपके सपोर्ट की ज़रूरत चाहिए। तो आशा करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब। तो मिलते हैं ऐसे किसी अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड लव यू ऑल, बाय बाय।